क्या आपने कभी सोचा है कि बचपन में हम जो गौरैया चिड़िया अपने घरों में देखते थे वो अब कहाँ चली गई है। पहले तो ये हर घर में दिखाई देती थी। सुबह सुबह उठते ही उसकी आवाज सुनकर हमारा दिल खुश हो जाता था और हमारे घरों में घोंसला बनाती थी और अपने बच्चों को पालती थी और हमारे घरों को कीड़ों से बचाती थी। लेकिन ये अब कहीं नजर नहीं आती हैं, ये विलुप्त हो गई हैं। और इसका कारण हम इंसान हैं। हम इंसानों को शर्म आनी चाहिए। हमारे कारण से गौरैया के रहने के लिए जगह नहीं बची। हमारे कारण से गौरैया को खाने के लिए कीड़े नहीं मिल रहे हैं। हमने अपने स्वार्थ के लिए गौरैया को भगा दिया है। ये बहुत ही दुख की बात है। अगर हमने अभी कुछ नहीं